नियाजनु सबीर भाई, नियाजनु बहुत अच्छा लगा मुझे पहले तो यहाँ करोज हमारे बुजुर्ग है उन्होंने बहुत इज्जत दी मेरा बहुत स्वागत करा और अलहमदुल्ला यहाँ के लोगों ने बहुत मेहनत करी छोटे से लेके बड़ों ने नियाज को सक्सेस बनाने के लिए और मैंने चार से पांच हजार लोगों का खाना बनाया यहाँ पे और अलहदल्ला मुझे जब से ये सोशल मीडिया पे आते हुए करीबन डेढ़ एक साल हुआ और उससे मुझे और अलहमद फ़ायदा हुआ और अच्छा भी लगता है मुझे ये जी तुम क्या कहना चाहोगे जो सोशल मीडिया पे तुम्हारा अकाउंट है तुम बहुत विस्तारों के गुजरात के अंदर काका विस्तार में जाके बना के गया अलहमदल मैं गुजरात में तो बनाता ही हूँ लेकिन गुजरात के बाहर भी मैं बनाने जाता हूँ जैसे महाराष्ट्र हो गया फिर जैसे अभी मुझे ऑर्डर भी आना शुरू हो चुके हैं जैसे कैनेडा है यूके है लेकिन अभी इतना काम होने के कारण और बुकिंग ज़्यादा होने के कारण मैं ले नहीं पाता हूँ आज तुम कहाँ पे आयो अभी आज मैं आया हूँ बड़ोड़ा एकता नगर के अंदर और मैंने यहाँ पे जो नियाज बनाई थी वो चार से पाँच हज़ार लोगों की नियाज बनाई थी आपका स्वागत किया गया है आप क्या मैसेज देना चाहूँगा मैं इतना ही मैसेज कहना देना चाहूँगा तो मुझे बहुत अच्छा लगा और बहुत ज़्यादा यहाँ से मुझे इज्जत मिली है और अच्छा स्वागत किया है और खादारी भी अच्छी की है मुझे यहाँ आपका नाम टॉफिक एकता एक नगर में जो ये प्रोग्राम रखा गया है न्याज का यजूर सरकार गोसिपाक रदी अल्लाह तो लंगर का नाम ये इस साल की बात है यानी यहाँ पर हर साल ये लोग इसी तरीके से न्याज करते रहते हैं चाहे हजूर पाक के नाम से हो या ख्वाजा नवाज के नाम से हो या सरकार मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु सलील तसलम के नाम से हो यानी हमेशा यहाँ हमारे एकता नगर में मदीना मजीद से जुड़े हुए जितने भी हमारे नौजवान हैं हमारे महल वाले हमेशा लंगर खाना चालू रखते हैं हर महीना कुछ ना कुछ होते रहता है और जो आज का जो प्रोग्राम है ये बाबा नवाब गुरु वालों की तरफ से है तमाम नौजवानों ने इन लोगों को सहायता दिया और इन लोगों ने अपने हिम्मत जुटा करके मिलजुल करके नजरियात का प्रोग्राम रखा ये न्याज में कितने व्यक्तियों ने नियाज का आनंद लिया हुआ है नियाज में तो तकरीबन हजारों की तादाद में मतलब लोग आए और उनसे जुड़े और नियाज में हिस्सा लिया है आपका नाम मोहम्मद सलीम रजन